ठीक है। सो टुडे अवर टॉपिक इज स्कैपुलर रीजन। ओके, सो कौन कौन से हमारे पास इंसिजन हम यूज करते हैं। सबसे पहले हमें पाल्पेट करना है स्पाइनस प्रोसेस ऑफ C7 वर्टिब्रा, वहाँ से लेके हमें एक वर्टिकल इंसिजन देना अप टू T12 वर्टिब्रा तक। ठीक है, स्पाइनस प्रोसेस ऑफ थोरेसिक 12 वर्टिब्रा। ठीक है, देन फ्रॉम द स्पाइनस प्रोसेस ऑफ C7 वर्टिब्रा एक हॉरिजेंटल इंसिजन देना अप टू एक्रोमियन प्रोसेस। ठीक है, हॉरिजेंटल इंसिजन। एंड ऐसे ही आपका स्पाइनस प्रोसेस ऑफ T12 वर्टिब्रा से लेके हमें पोस्टीरियर एक्सिलरी फोल्ड तक एक ओब्लिक इंसिजन देना है। स्किन फिर हमें रिफ्लेक्ट कर देना ऐसे ही, तो हमने ऑलरेडी यहाँ पे कट लगा लिया है। स्किन जैसे हम रिफ्लेक्ट करेंगे देन हमें सबसे पहले फैट मिलेगा, तो ये बहुत लीन बॉडी है तो यहाँ पे फैट हमें बहुत कम है, फैट हट गया। टफ सी हमें डी फेशिया मिलेगी। डी फेशिया कट करने के बाद वी हैव अ मसल्स ऑफ बैक ऑफ दिस थोरेसिक रीजन, और यूजुअली हम इसको बोलते हैं मसल्स ऑफ स्कैपुलर रीजन। ठीक है, तो मसल ऑफ स्कैपुलर रीजन में अगर हम लेटरल टू मीडियल देखें, इफ वी ऑब्जर्व द लेटरल टू मीडियल, यू कैन सी हियर दिस इज द पोस्टीरियर वैली ऑफ द पोस्टीरियर हेड ऑफ द डेल्टॉइड मसल। ठीक है, एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड, डेल्टॉइड हैव 3 हेड्स ना, एंटीरियर हेड, मिडिल हेड एंड पोस्टीरियर हेड। एंटीरियर हेड हमें पता है कि क्लाविकल से होता है, मिडिल हेड आपका एक्रोमियन प्रोसेस से, और हमने स्कैपुला के ऑस्टियोलॉजी में ऑलरेडी पढ़ा है कि लोअर लिप से आपका पोस्टीरियर हेड अटैच है, ओरिजिन होता है। तो हमने क्या किया, सिंपली हमने स्पाइनस प्रोसेस ऑफ स्कैपुला को हमने पल्पेट किया, लिप्स को पल्पेट किया, और लोअर लिप से हमने पोस्टीरियर हेड ऑफ द डेल्टॉइड को कट करके निकाल दिया। अब उसको निकालने के बाद हम हमें इजीली यहाँ पे क्या दिख गया, इंफ्रास्पाइनेटस फोसा। और इंफ्रास्पाइनेटस फोसा में कौन सी मसल होती है, यू कैन सी हियर दिस इज द इंफ्रास्पाइनेटस मसल। ये आपका स्पाइन ऑफ द स्कैपुला। ऐसे ही अगर हम अपर लिप देखें तो अपर लिप पे अटैचमेंट होता है आपका ट्रेपेजियस मसल। तो अपर लिप से हम मार्जिन से हम ट्रेपेजियस के फाइबर को कट कर देंगे, तो वी कैन अप्रोच द सुप्रास्पाइनेटस फोसा ऑफ द स्कैपुला। तो सुप्रास्पाइनेटस फोसा में कौन सी मसल होती है, सुप्रास्पाइनेटस मसल। ये आपका इंफ्रास्पाइनेटस मसल है, ये सुप्रास्पाइनेटस मसल है। जब आप लोगों ने ह्यूमरस की ऑस्टियोलॉजी पढ़ी थी तो आपको याद होगा, सिट करके एक निमोनिक पढ़ा था ग्रेटर ट्यूबरकल पे ना, SIT। तो ये वही सुप्रास्पाइनेटस है, ये यही इंफ्रास्पाइनेटस है। ठीक है, उसके अलावा अगर हम लेटरली अगर देखें तो लेटरली देखो, यू कैन सी हियर दिस इज द बेली ऑफ द टीरीस मेजर मसल। टीरीस मेजर मसल आपने एक निमोनिक पढ़ा होगा, लेडी बिटवीन गर्ल्स बिटवीन, हाँ लेडी बिटवीन टू मेजर। तो वही एक टीरीस मेजर ही है। बेसिकली ये कहाँ जाता है, मीडियल लिप ऑफ बाइसेपिटल ग्रुप पे। इसको ट्रेस करोगे तो मीडियल लिप ऑफ बाइसेपिटल ग्रुप तक ही पहुंचोगे। उसके ऊपर देखो दूसरा फाइबर यहाँ पे आपको दिख रहा है, दैट इज द मसल वैली और फाइबर ऑफ द टीरीस माइनर मसल। हमने ऑस्टियोलॉजी में पढ़ा था कि अपर टू मेजर एंड टीरीस माइनर। ये क्या हो गया, इंफ्रास्पाइनेटस। ये क्या हो गया, ये क्या हो गया हमारा पोस्टीरियर वैली ऑफ डेल्टॉइड। ये क्या हो गया हमारा। तो अगर हम ट्रेपेजियस की बात करें तो बैक की सबसे बड़ी मसल है, और जैसे ट्रेपेजियस का नाम है उसी शेप में ये अटैच भी होता है। अगर हम देखें तो सुपीरियर नकल लाइन से लेके स्पाइनस प्रोसेस ऑफ द C7 से लेके T12 तक, और फाइनली ये जहाँ के कहाँ पे जाके इंसर्ट होता है, ये उसके अलावा अपर लिप ऑफ द स्कैपुला, और जाके ये क्लाविकल पे जाता है, याद होगा तो क्लाविकल में बताया था। ठीक है, तो बहुत ह्यूज मसल है, बहुत बड़ी सी मसल है बैक। अब उस फाइबर को थोड़ा सा हम रिफ्लेक्ट करेंगे तो वी कैन अप्रोच द मीडियल बॉर्डर ऑफ द स्कैपुला। देखो दिस इज द मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला, और हमें पता है मीडियल बॉर्डर में वेंट्रली तो हमें सेरेटस एंटीरियर था, बट डॉर्सली और लेटरली वी हैव अ 2 मसल। देखो ये जो बेली दिख रही है सेपरेट सी, ये है आपका रोम्बाइडस मेजर। इसके ऊपर थोड़ा सा हम इसको क्लियर करेंगे तो वी कैन फाइंड और अप्रिशिएट द रोम्बाइडस माइनर। और एकदम अपर और मीडियल एंगल पे जाएंगे तो ये जो हमें बेली दिख रही है, ये वाली दिस बेली, ये जो बेली दिख रही है ये आपका लेविटर स्कैपुली। तो देखो दिस इज द लेविटर स्कैपुली, रोम्बाइडस माइनर, रोम्बाइडस मेजर। और हमें पता है नियर द लोअर एंगल वी हैव अ
लेटिस्मस डॉर्सा। तो यही वो लेटिस्मस डॉर्सा है जो कि बाइसेपिटल ग्रूव में मिडिल वाले पोर्शन में इंसर्ट हो रहा था, इसीलिए हम निमोनिक पढ़ते थे लेडी बिटवीन टू मेजर्स। ठीक है, तो टू मेजर्स तो हमने दिखा दिया, एक तो तुम्हारा टेरिस मेजर और एंटीरियरली पेक्टोरालिस मेजर, तो ये आपका वही लेडी होगी। ठीक है, तो मसल हमने कौन कौन सी देखी है? पोस्टीरियर वैली ऑफ डेल्टॉइड, इंफ्रास्पाइनेटस, सुप्रास्पाइनेटस, टीरिस मेजर, ट्रेपेजियस, टीरिस मेजर, टीरिस माइनर, और इसको थोड़ा रोम्बाइडस मेजर, रोम्बाइडस माइनर, और ये लेवेटर स्कैपुलर। और नीचे अगर हम देखें तो दिस इज द लेटिस्मस डॉर्सा। तो अलॉन्ग विद दिस मसल्स पोस्टीरियर पार्ट और स्कैपुलर रीजन में एक एरिया ऑफ ऑस्कल्टेशन था, पड़ा होगा ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। तो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन कहाँ पे? ये है वो ट्रायंगल, दिस इज द ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। अब आप थोड़ा सा यहाँ पे कोरिलेट करिए बॉर्डर कौन कौन से। देखो ट्रेपेजियस बना दिया, ये लेटिस्मस डॉर्सा ही बना दिया, और ये क्या हो गया हमारा? मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला। तो ये जो ट्रायंगल है दैट इज द ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। समझ गए ना? अब बाउंड्री अगर हम बात करें, अगर एनाटॉमिकल पोजीशन में रख के अगर देखें तो मीडियल बाउंड्री इज फाउंड बाय द लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपेजियस। मीडियल बॉर्डर आपका ये वाला, अगर ये आपका लेटरल और इंफीरियर बॉर्डर इज मेड बाय दिस लेटिस्मस डॉर्सा, और सुपीरियर लेटरल बॉर्डर इज फाउंड बाय मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला। इसी एरिया को हम बोलते हैं एरिया ऑफ और ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। ठीक है।